हे व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द बस कंप्यूटर शो। आज हम बात करने वाले बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड एट अ पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट के बारे में। 500 से रेंज करते करते हम 5000 रुपीज तक जाएंगे। मतलब पहले हम देखेंगे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 500 रुपीज, फिर देखेंगे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1000 रुपीज, फिर 1500 रुपीज, फिर 2000 रुपीज एंड ऐसे रेंज करते करते हम 5000 रुपीज तक जाएंगे। वो ये सारे कीबोर्ड्स मैंने सिर्फ गेमिंग के प्रेफरेंस से सिलेक्ट किए हैं, इसलिए हम रेड स्विचेस को ब्लू स्विचेस और ब्राउन स्विचेस के ऊपर प्रेफरेंस देंगे, क्योंकि इंडिया में रेड स्विचेस आर कंसिडर्ड बेस्ट फॉर गेमिंग। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं बेस्ट कीबोर्ड अंडर 500 रुपीज़ की। तो 500 रुपीज़ के अंदर आपको कोई भी अच्छा गेमिंग कीबोर्ड नहीं मिल सकता। अगर आपको मैं सस्ते से सस्ता कीबोर्ड बताऊं तो आपको लेना चाहिए TVS इलेक्ट्रॉनिक चैम्प हेवी ड्यूटी। ये नाम से ही बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल है एंड वैसे भी TVS के कीबोर्ड नोकिया 3310 को भी टक्कर देते हैं। मतलब बेसिकली ये कीबोर्ड कम से कम 2 साल तक जिंदा रह जाएगा। बाकी सस्ते कीबोर्ड जो 500 रुपीज़ के अंदर आते हैं वो 3 से 4 महीने में ख़राब हो जाते हैं, तो ये उनसे कहीं ज़्यादा बेहतर है। इसमें आपको पूरी 104 कीज मिलती है एंड इसमें ऐसा कहा गया कंपनी के द्वारा कि इसकी कीज की लाइफ स्पैन है 10 मिलियन की स्ट्रोक्स की, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। तो उसकी करंट प्राइस चल रही है 450 रुपीज़ IT डिपॉट वेबसाइट पर। यह वेबसाइट ट्रस्टेड है। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1000 रुपीज़ है रेड ड्रैगन की तरफ से डायस K509। ये कीबोर्ड ऑफकोर्स सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है। 1000 रुपीज़ के अंदर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड देखने के लिए नहीं मिलते। वही इसमें आपको 25 एंटी घोस्टिंग कीज दी जाती है। बात की जाए RGB की तो इसमें आपको पर की RGB देखने के लिए नहीं मिलती, बट हाँ 6 RGB मोड्स मिलते हैं जिनमें आप टॉगल भी कर सकते हो। इसमें आपको 7 स्टेशनरी कलर जैसे कि रेड, येलो, ब्लू वगैरह सिंगल सेट करने के लिए मिल जाते हैं टू मैच योर सेटअप। ये अच्छे ब्रेडेड वायर के साथ आता है। ये वाटर रेजिस्टेंट भी है एंड ओवरऑल इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो प्राइस के हिसाब से अच्छी खासी है। तो रेड ड्रैगन की तरफ से डायस K509 की करंट प्राइस चल रही है 1090 रुपीज़ अमेजोन पर। नेक्स्ट है बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1500 रुपीज़। ये कीबोर्ड आता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से CBGK 26 पैंडोरा। इसमें आपको ऑटेमू ब्रांड के रेड स्विचेस मिलते हैं और जैसे कि आपको पता ही होगा रेड स्विचेस, ब्लू स्विचेस और ब्राउन स्विचेस से गेमिंग में कहीं ज़्यादा बेहतर रहते हैं। वही इस कीबोर्ड की स्ट्रोक्स की लाइफ स्पैन है 50 मिलियन की स्ट्रोक्स की। ये एक 10 की लेस कीबोर्ड है। इसमें आपको नम पैड नहीं दिया जाता और वैसे भी अगर आप इसे गेमिंग के लिए ले रहे हो तो नम पैड की आपको इतनी ज़रूरत भी नहीं पड़ती। वही इसमें आपको ऑल के एंटी घोस्टिंग एंड विंडोज़ की लॉक इन का फीचर भी दिया जाता है। RGB की बात की जाए तो इसमें आपको 20 बैकलाइट इफेक्ट्स भी मिलते हैं एंड मैं आपको पहले ही बता दूं कि इसमें आप कोई भी स्टैटिक कलर सेट नहीं कर सकते। जो लाइन में आपको जो कलर दिख रहा है वो वैसे ही रहेगा, पर इसमें आप 20 बैकलाइट इफेक्ट्स में टॉगल कर सकते हो। बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इसकी पूरी बॉडी मेटल की बनी हुई है। ये बहुत ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है एंड इसमें आपको ब्रेडेड केबल भी देखने के लिए मिलता है। तो कॉस्मिक बाइट पैंडोरा की करंट प्राइस चल रही है 1590 रुपीज़ मॉडेक्स कंप्यूटर पर। अगला है बेस्ट अंडर 2000 रुपीज़। ये कीबोर्ड पिछले वाले का ही एक्सटेंडेड वर्जन है, जो कि है कॉस्मिक बाइट CBGK 28 वैंथ। CBGK 26 10 की लेस था, लेकिन CBGK 28 फुल साइज कीबोर्ड है। बाकी सब दोनों में पूरा सेम है। इसमें भी आपको रेड स्विचेस मिलते हैं ऑटोमू ब्रांड के। ये भी ऑल के एंटी घोस्टिंग और विंडोज़ की लॉक इन के फीचर के साथ आता है। इसका भी पूरा बिल्ड मेटल का है एंड इसमें भी आपको सेम RGB का सीन देखने के लिए मिलता है। ये कीबोर्ड पूरा सेम है, बस इसमें आपको पूरी 104 कीज देखने के लिए मिलती है। तो हाँ, मेरे हिसाब से यही था बेस्ट अंडर 2000 रुपीज़। इसकी करंट प्राइस चल रही है 1800 रुपीज़ मॉडेक्स कंप्यूटर्स पर। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 2500 रुपीज़ है EvoFox Pro RGB। ये भी ओटेमू रेड स्विचेस के साथ आता है, बट ये एक 10 की लेस कीबोर्ड है। इसको मैंने CBGK 28 के ऊपर इसलिए रखा क्योंकि इसमें आपको फुल्ली कस्टमाइजेबल RGB दी जाती है, अनलाइक CBGK 28। वही इसमें बाकी सब फीचर्स सेम है, ऑल के एंटी घोस्टिंग वगैरह वगैरह। वही बात की जब बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी बिल्ड क्वालिटी प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया है एंड इसमें आपको ब्रेडेड केबल भी दिया जाता है। तो EvoFox Katana Pro RGB की करंट प्राइस चल रही है 2500 रुपीज़ अमेजोन पर। नेक्स्ट है बेस्ट कीबोर्ड अंडर 3000 रुपीज़ रेड ड्रैगन K551। इस कीबोर्ड में आपको रेड स्विचेस मिलते हैं ऑटोमू ब्रांड के। इसमें भी आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग का फीचर देखने के लिए मिलता है एंड विंडोज़ की लॉक इन का फीचर एंड एनकी रोलर का फीचर भी इसमें आपको दिया जाता है। फुल साइज कीबोर्ड है ये एंड इसमें आपको फुल्ली कस्टमाइजेबल RGB नहीं मिलती, बस इसमें आप 9 डिफरेंट बैकलाइट इफेक्ट्स में टॉगल कर सकते हो। इस कीबोर्ड में और पिछले वाले कीबोर्ड में बस इतना फ़र्क है कि ये फुल साइज कीबोर्ड है एंड इसमें आपको बिल्ड क्वालिटी थोड़ी और ज़्यादा अच्छी देखने के लिए मिलती है।
एंड देखने में एंड फील में ये कीबोर्ड उससे ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। वही इसका वायर ठीक ठाक क्वालिटी का आता है, ब्रेडेड वायर इसमें आपको नहीं दिया जाता, बट इसमें आपको गोल्ड प्लेटेड USB दी जाती है जो इसको बहुत समय तक कोरिजन फ्री रखती है। तो रेड ड्रैगन K551 की करंट प्राइस चल रही है 2700 रुपीज़ अमेजोन पर। अब बात कर रहे थे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 4000 रुपीज़ के बारे में। ये कीबोर्ड मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है क्योंकि इसे मैं पर्सनली ओन करता हूँ। इस कीबोर्ड को मैं 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ एंड मुझे इसमें एक भी खराबी नहीं मिली। ये कीबोर्ड है रेड ड्रैगन Surara K582। इस कीबोर्ड में भी आपको रेड स्विचेस मिलते हैं ऑटोमो ब्रांड के एंड ये पर की RGB के साथ आता है। इसमें भी आप हर एक की को अलग अलग कलर दे सकते हो विद द हेल्प ऑफ सॉफ्टवेयर, बट हाँ इसमें आपको रिस्ट रेस्ट नहीं दिया जाता जो कि एक डिसएडवांटेज है। इसमें भी आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग, एन की रोल ओवर और विंडोज़ की लॉक इन का फीचर दिया जाता है। ऑफ कोर्स ये ब्रेडेड वायर के साथ नहीं आता, लेकिन इसकी जो वायर की बिल्ड क्वालिटी है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है एंड इसमें आपको गोल्ड प्लेटेड USB देखने के लिए मिलती है। ये बेसिकली रेड ड्रैगन K551 का अपग्रेडेड वर्जन है क्योंकि इसमें आपको पर की RGB का सपोर्ट मिलता है अनलाइक K551 एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी भी K551 से थोड़ी और ज़्यादा अच्छी है। मैं इस कीबोर्ड को पर्सनली बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। तो उसकी करंट प्राइस चल रही है 3600 रुपीज़ रेड ड्रैगन की ऑफिशियल वेबसाइट पर। अब बात करते हैं हमारी लिस्ट में बेस्ट कीबोर्ड की, जो कि आता है 5000 रुपीज़ के अंडर अडाटा XPG समनर। ये कीबोर्ड Cherry MX के रेड स्विचेस के साथ आता है एंड Cherry MX कीबोर्ड स्विचेस में एक लीडिंग ब्रांड है, तो इन स्विचेस की फील ऑटोमे के स्विचेस से कहीं ज़्यादा अच्छी रहेगी। वही इसमें आपको 100 मिलियन की स्ट्रोक्स का लाइफ स्पैन भी देखने के लिए मिलता है। इसमें ऑफकोर्स आपको ऑल के एंटी घोस्टिंग एंड विंडोज़ की लॉक इन का फीचर भी मिलता है एंड वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए स्क्रोल भी मिलता है। इसमें आपको एक USB 2.2 पास थ्रू भी दिया जाता है, मतलब इसमें आप कीबोर्ड पर ही माउस लगा सकते हो या फिर पेन ड्राइव लगा सकते हो। आपको कैबिनेट के पीछे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वह इसका वन ऑफ द बेस्ट फीचर है जो बाकी प्रीवियस कीबोर्ड में नहीं था। इसमें आपको एक कंफर्टेबल सा रिस्ट रेस्ट भी दिया जाता है जिसकी वजह से आप लॉन्ग आवर्स तक आराम से गेमिंग कर सकते हो। फुल्ली कस्टमाइजेबल RGB के साथ आता ही है एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी फील बाकी सारे कीबोर्ड जो इस लिस्ट में थे उनसे कहीं ज़्यादा प्रीमियम और अच्छी है एंड ये ब्रेडेड वायर के साथ भी आता है, तो ये अपने प्राइस को पूरी तरीके से जस्टिफाई करता है एंड ये बेस्ट है हमारे लिस्ट में। तो अडाटा XPG समनर की करंट प्राइस चल रही है 5080 रुपीज़ IT डिपोट पर। ये सारे कीबोर्ड्स मैंने स्पेक्स देखकर, फिजिकल रिव्यूज़ देखकर और पर्सनल ओपिनियन से रैंक किए हैं। अगर आपको लगता है कोई भी प्राइस पॉइंट पर और कोई कीबोर्ड ज़्यादा बेहतर हो सकता था तो उसे कमेंट्स में ज़रूर लिखना। अगर मुझे सही में लगा कि वो ज़्यादा बेहतर हो सकता था तो मैं इस कमेंट को पिन भी कर दूंगा। तो अगर आपको बेस्ट कीबोर्ड अंडर पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट देखना है तो यहाँ क्लिक कीजिए, और अगर आपको बेस्ट माउस अंडर पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट देखना है तो यहाँ क्लिक कीजिए। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।